स्वागत नहीं करोगे हमारा? अरे मैं तो स्वागत ही कर रहा था। अबे ऐसे कौन स्वागत करता है? भाई तू पैदल क्यों जा रहा है? चल बैठ, मैं छोड़ देता हूँ। ये क्या कर दिया तूने? अरे तू क्यों टेंशन ले रहा है? मैं अभी निकाल कर देता हूँ। अबे तूने मेरा फोन गिरा दिया। अरे भाई मेरे पास तेरे लिए एक चमचमाता हुआ नया फोन है, आज से तू ये यूज कर। अरे हाँ ये तो मस्त है। धत तेरी की, ये तो निकल ही नहीं रहा।